तर विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण पाहणार आहोत काळ व त्याचे प्रकार सर्वप्रथम काळाची व्याख्या पाहू आपण काळ काय असते तर वाक्याच्या वाक्यात वाक्या दिलेल्या क्रियापदावरून जसा क्रियेच्या बोध होतो तसेच ती क्रिया कोणत्या काळात घडत आहे याचाही बोध होतो त्याला काळ असे म्हणतात हिंदी में बोला जाए तो क्रियापद के ऊपर से काम का काम की मालूम मिलती है वैसी ही जो काम होता है काम कौन से वक्त में हो रहा है कौन से घड़ी में हो रहा है इसका अगर इसकी मालूमत जब मिलती है तो उसे काल ऐसा बोलते हैं कालाच्य प्रमुख तीन प्रकार पड़ाथ सर्वप्रथम वर्तमान काल दूसरे भूतकाल तीसरे भविष्य काल काल के तीन प्रकार होते हैं एक वर्तमान काल दूसरा भूतकाल और तीसरा भविष्य काल अब हम वर्तमान काल का हे या वर्तमान काल की व्याख्या पहू है क्रियापदाचार रूपावरुण क्रिया आता घड़त घड़ते आहे ऐसे समजते समझते तो काल काड़, वर्तमान कालो तो। हिंदी में बोला जाए तो क्रियापद के रूप के ऊपर से जब कोई काम हो रहा है तो ऐसे उसमें उस काल को जो है वर्तमान काल ऐसा कहते हैं जेवं वाक्याच शेवटी ते तो तात आहे, आहेत, आहोत नहीं अशी शब्द वा अक्षर तेव्हा वाक्य वर्तमान काल समझावे यानी के वाक्य के आखिर में अंत में ते तो तात आहे, आहेत आहोत नहीं ऐसे शब्द या अक्षर आते हैं तब वर्तमान काल में वाक्य है ऐसा समझेंगे अब उदाहरण देख लेते हैं। उदाहरण है ती गाने गाते, मी क्रिकेट खेलतो सुरेश पत्र लिखित है रमेश अभ्यास करीत है राजू चे वड़ील शेत शेती करता आम्मी जेवन करत आहोत तो गावत नहीं आता यह सर्वा सर्ववाक शेवटी तो आहे आता आहोत नहीं अशी शब्दे शब्द जोड़े हैं तो यह सोप्या पद्धति ने मी तुम्हारा वर्तमान काल काड़ अन्य काला प्रकार ये समझने का प्रयत्न इन्हें मैंने आप मैंने आपको जो है ये आसान तरीके से जो है आपको समझाने की कोशिश किया हूँ अगर आपको जो है मेरा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Thank you.